नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं म्यूकोरस कफ सिरप के बारे में। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें क्लियोड्रोप्रोपेजिन एंड क्लोरफेनामाइन मैलेट होता है। इसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये आपको 130 रुपीज़ का 100 ml का सिरप आ जाएगा। इसके यूजेस के बारे में बात करें तो आपको खांसी हुई है, बलगम वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो, ये आपको उससे राहत देगा। ये एंटीटसिव कैटेगरी से आता है। बहुत ही खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है ये।